नमस्कार। आप देख रहे हैं एकार्थी टाइम्स। लगातार हो रही भारी बारिश के कारण मुंबई की लाइफलाइन कही जाने वाली मुंबई लोकल का संचालन प्रभावित हो गया है। रेलवे ट्रैक पर जलभराव होने से कई लोकल ट्रेनों को रद्द करना पड़ा है, जबकि कई ट्रेनें देरी से चल रही हैं। इससे रोजाना सफर करने वाले हजारों यात्रियों को भारी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। रेलवे प्रशासन हालात पर लगातार नजर बनाए हुए है और ट्रैक से पानी निकालने का काम युद्धस्तर पर जारी है। ऐसी ही हर बड़ी और सटीक खबर के लिए एकार्थी टाइम्स को सब्सक्राइब करें और हमारे साथ जुड़े रहें। धन्यवाद।